हेलो दोस्तों, एसके इलेक्ट्रॉनिक्स वर्क में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? आशा करते हैं आप बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों देखिए, ये वाला पार्ट 1 हमने पहले बनाया था, इसका पार्ट 2 बना रहे हैं। इसमें क्या था, कस्टमर ने हमने सब कुछ चेक करके दिखाया था आपको, सप्लाई वगैरह वोल्टेज वगैरह सब कंप्लीट थे, लेकिन इसमें से साउंड नहीं आ रहा था। इसकी आईसी ख़राब थी, ये हमने वेरीफाई कर दिया था, लेकिन कंफर्म करने के लिए मैं अभी आपको इसे खोल के दिखाऊंगा। इसकी आईसी को चेंज करके देखें, कस्टमर ने कह दिया है कि आईसी चेंज कर दो इसकी, क्योंकि पहले ये पेंडिंग में रखा, कस्टमर ने लेके भी चला गया जब उसको नहीं कहीं पे मिला। लेकिन दोस्तों हमारे पास इसकी आईसी थी, हमने ये इंतज़ार था कि कस्टमर कहे कि डाल दो, हम इसमें डाल देंगे। लेकिन ये एग्री कस्टमर ये सोच रहे थे कि सर काफ़ी महंगी होगी आईसी, इसलिए दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूँ आईसी का प्राइस 100 से 150 रुपये के बीच में आपको मिल जाएगी। अब बिल्कुल फिक्स प्राइस नहीं बताऊंगा आपको, 100 से 150 रुपये के बीच में मिल जाए। कस्टमर को 250 से 300 रुपये की भी डाल के दे सकते, क्योंकि दोस्तों सर्विस चार्ज भी लगता है उसमें। मैं पहले आपको देखिए चला के दिखा देना चाहता हूँ। मैं यहाँ पे इसमें पहले 12 वोल्ट देता हूँ। येलो और रेड पे दोस्तों 12 वोल्ट देनी होती है, येलो और रेड पे +12, और इसकी निगेटिव वाली पॉइंट जो है यानी कि माइनस पॉइंट ऑफ ब्लैक वाले पे वोल्टेज देने के बाद इसको स्टैंड बाय से रिलीज करेंगे आगे से पावर का सोर्स का बटन दबाते ही। जैसे आप इसे दबाओगे तुरंत ऑन हो जाएगा। दोस्तों देखिए, ये यहाँ पे मैंने वॉल्यूम को फुल कर रहा हूँ, कनेक्ट कर लेता हूँ। इक्वलाइजर चलने लगे हैं, मतलब जो अप डाउन होता है। अब मैं इसकी वॉल्यूम फुल कर देता हूँ। अभी मैं इसमें स्पीकर कनेक्ट करके दिखाऊँगा आपको, फिर आपको दिखाता हूँ। दोस्तों इसमें क्या होता है, जो इसमें आईसी होती है इतनी कम गैप होता है, उसको निकालने का मैं आपको बताऊंगा किस किस मेथड से निकाल सकते हो और किस मेथड से आपको लगानी है। बहुत सिंपल है वैसे तो, लेकिन आपको जब आप नए हो तो उसमें दोस्तों थोड़ा डिफ़िकल्ट है। देखिए दोस्तों, किसी भी चैनल पे आपको दिखा देना चाहता हूँ। मैं एक चैनल पे यहाँ पे एक्सटर्नल जो स्पीकर है उसको कनेक्ट कर लेता हूँ। मेरे पास जो एक्सटर्नल स्पीकर है सफ़ेद कलर के वायर भी, यानी कि जो बॉक्स मेरे पीछे पर रखा हुआ है वो बड़ा बॉक्स है। तो जिस हिसाब से यहाँ पे डायग्राम बना हुआ है उस हिसाब से दोस्तों आपको लगाना है। जैसे वाइट है तो वाइट ब्लैक है, ब्राउन है और ब्राउन ब्लैक है, रेड सपोज करो ग्रीन है तो ग्रीन ब्लैक है, ऐसे है, ठीक है ना। ग्रीन ब्लैक यानी कि माइनस, और जो खाली ग्रीन है वो प्लस। तो इस हिसाब से दोस्तों हमें यहाँ पे किसी भी 2 तार को चूज़ कर लेंगे, उसमें से किसी भी 2 तारों पे बॉक्स के यानी कि कॉलम को लगा देंगे। तो यहाँ पे दोस्तों मैं वाइट पे लगा लेता हूँ। चलो तो ये वाइट पे लगा लेते हैं, वाइट और वाइट ब्लैक पे। तो दोस्तों इसमें आईसी ख़राब होने का रीज़न क्या होता है मैं आपको बता देना चाहता हूँ। अगर सपोज कीजिए आपका एक चैनल की कोई समस्या हो गई ना मेन एम्पलीफायर के अंदर से, तो दोस्तों इसमें सारे चैनल ही बंद हो जाते हैं। ये चीज़ें मैंने नोट की है 2-3 बार। आपके साथ भी अगर ऐसा हुआ तो दोस्तों कमेंट में बता देना, क्योंकि दोस्तों इसमें किस हिसाब से बनाया गया होता है वो हमें नहीं पता, लेकिन 4 चैनल की आउटपुट होती है और 4 चैनल में से एक भी ख़राब हो जाता है दोस्तों, चारों ही बंद हो जाते हैं। इसमें सिस्टम होता है। तो दोस्तों ब्लूटूथ कनेक्ट मैंने इसे ले आया हूँ, ब्लूटूथ कनेक्ट कर लेता हूँ और देखिए कर चुका हूँ। और वॉल्यूम देखिए बिल्कुल फुल है 63 पे आती है इसकी वॉल्यूम। तो दोस्तों इसमें कुछ भी साउंड नहीं आ रहा है। तो अब हम दोस्तों इसको ठीक करेंगे। उस दिन हमने चेक किया था, आपको पार्ट 1 में बताया था पूरा कम्प्लीटली। अब जल्दी से इसे ओपन कर लेते हैं, क्योंकि डायरेक्ट हमें आईसी पे पूरा शक था। तो अब दोस्तों आईसी को चेंज करके देखेंगे कि आईसी वाकई में आईसी का ही फॉल्ट है या किसी और चीज़ का है। क्योंकि दोस्तों हमने उस दिन आपको बताया था, चेक भी करके दिखाया था पार्ट 1 में। अगर आपने पार्ट 1 नहीं देखा है तो आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हो। वैसे मैंने लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से भी देख सकते हो। और वीडियो के एंड में भी पार्ट 1 का आपको लिंक जो है मिल जाएगा, जिससे वीडियो जुड़ी रहेगी। तो डिसोल्ड वायर से जल्दी से मैं इसे साफ़ कर लेता हूँ, जल्दी से निकालता हूँ और फिर आपको दिखाता हूँ। तो डिसोल्ड वायर से हमने जल्दी से दोस्तों सारे प्रिंट साफ़ कर लिए हैं। और ये है इसकी बिल्कुल न्यू आईसी, ये 7380 TDA 7380। पहले इसमें CD 7380 लगी हुई थी, TDA 7380 ये दोनों सेम ही है। तो हमने यहाँ पे इस आईसी को लगा लेना है। पहले इसकी सारी लैगों को फिक्स कर लेना है, अगर कोई ऊपर नीचे हो, क्योंकि सारी लैगों को होल में बिठाना होगा, तभी आपकी आईसी बिल्कुल सेट बैठ पाएगी। और दोस्तों आईसी को लगाने से पहले ये याद रखें, सोल्डिंग आप पहले ना करें। पहले आप आईसी को फिट बिठा के पीवीसी में, उसके बाद में दोस्तों हीट प्लेट पे आपको इसको हीट सिंक द्वारा पूरे अच्छे से माउंट करके कस देना है। उसके बाद में आपको सोल्डिंग करनी है, जब आपकी आईसी पूरी अच्छी तरह से सेट बैठ जाए। देखिए आईसी सेट बैठ चुकी है। इसके ऊपर एक क्लिप है, उसको लगा करके इसको टाइट कस देंगे। यहाँ पर एक क्लिप आई है जिसमें 2 पेच लगे हुए हैं,
उसको अच्छे से हम अभी टाइट करेंगे, फिर आपको दिखाएंगे। क्योंकि जब तक दोस्तों क्या होता है, जब तक आपके आईसी पूरे अच्छे से टाइट नहीं होगी, उससे पहले अगर आपने सोल्डिंग कर दी, किसी वजह से कोई पिन पे ऐसे सोल्डिंग हो गई, वो खिंची रह गई, तो उस समय क्या होगा, जब आप इसे टाइट करो तो पिन वो टूट जाएगी या उसका प्रिंट फट जाएगा, उस समय समस्या हो जाएगी। और जब आप दोस्तों ये काम कर लें तो सभी पिन आपस में से हटा दें, दूर दूर कर दें और सोल्डिंग उन पर आसानी से कर दें। तो मैं थोड़ा सा जूम करने की कोशिश करूँगा इसको, क्योंकि इसमें काफ़ी सारे प्रिंट हैं और इन पर बहुत सावधानी से सोल्डिंग करनी होगी हमें। ये देखिए बहुत नज़दीक प्रिंट है, क्योंकि दोस्तों एक तो 4 चैनल की आईसी है और बहुत सेंसिटिव आईसी हुई। दोस्तों सभी पिनों पे आप सोल्डिंग करने के बाद इसको अच्छे से साफ़ कर लेनी है। सोल्डिंग इस तरह से करनी है, ऊपर जाकर कोई भी प्रिंट शॉर्ट ना हो, टच ना हो आपस में। उसके बाद में आपको एक ब्लेड की नुकोर से सारे प्रिंट का आपस में घुमा देना है, जिससे क्या होगा, कोई भी प्रिंट अगर कोई बाल बराबर शॉर्ट होगा तो वो शॉर्टिंग निकल जाएगी। तो दोस्तों पूरी शॉर्टिंग हमने क्लियर कर दी है। अब कोई भी इसमें दोस्तों ऐसा नहीं है कोई मतलब ऐसी हो कोई पिन विन टच हो, तो ऐसा कुछ नहीं है। तो आईसी डल के बिल्कुल रेडी है, एक बार इसे फाइनली टेस्ट कर लेते हैं। तो हमने यहाँ पे जो फ्लक्स केबल है आगे की तरफ से आ रहा है कार्ड पे से, इस पैनल को लगा लेते हैं और जल्दी से इसे कनेक्शन करके आपको दिखाते हैं। बिल्कुल समय वेस्ट नहीं करेंगे। तो दोस्तों कनेक्शन फाइनली कर लिया, ब्लूटूथ ऑन है और सॉन्ग को प्ले कर दें और देख सकते हो स्पीकर के कनेक्शन हुए हुए हैं। देखिए बिल्कुल स्पीकर हमारा रेडी है। ठीक है, तो हम प्ले कर लेते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, ये देखिए आपके सामने सबवूफर जो है, स्पीकर जो मैंने बिल्कुल आपके पास ही रख लिया, जो आपके एम्पलीफायर है उसके पास ही रख लिया, जिससे कि आपको पूरा यकीन हो जाए कि अभी पूरा अच्छे तरह से चल चुका है। पहले नहीं चल रहा था दोस्तों, पार्ट 1 में भी देखा आपने, पार्ट 2 में भी देख लिया, पहले ये नहीं चल रहा था। तो दोस्तों हमने पूरा वेरीफाई करके आपको बता दिया कि आईसी ख़राब है। दोस्तों आईसी आपके सामने चेंज कर दी और हमारा जो फॉल्ट है वो क्लियर हो चुका है। देखिए सबवूफर कितने अच्छे से चल रहा है, क्लियर साउंड के साथ चल रहा है दोस्तों, सारे चैनल हमारे ओके हैं। दोस्तों कैसी लगी हमें वीडियो बता देना। ये मैंने आईसी निकाली थी, मैंने काट ली थी बाद में, ये प्रिंट टूट चुके थे मेरे से आईसी के, मतलब पिन टूट चुकी थी निकालने के बाद। तो दोस्तों कैसी लगी आपको कमेंट में जरूर बता देना। वीडियो अच्छे तो लाइक कर देना, अपने दोस्तों में शेयर कर देना। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों आपका दिन शुभ हो, आप सभी अच्छे रहें, खुश रहें।